हैं नर्मदा के पास। दोस्तों देख सकते हैं कि नर्मदा क्या है कि आज गर्मी बहुत ज़्यादा लग रही थी, तो हमने सोचा कि आज चलो नर्मदा नहा आते हैं, थोड़ा ठंडा हो जाएगा। तो उससे पहले ही थोड़ा ठंडा मौसम हो गया। मेरे को जरा बता, मेरे आईडी का नाम है हर्ष ठाकुर की। आपको मेरे साथ खेलना है तो आ जाना। जल्दी भागो, कपड़ा लेना ऊपर। हम नहा के आ गए और बारिश शुरू हुई है, तो हम आश्रम पे वेट करें कि पानी कब बंद होगा, फिर निकलते हैं यहाँ से। आप देख सकते हैं यहाँ पे आश्रम पे जो भी सन्यासी लोग आते हैं, ये भोजन करते हैं, वेट करते हैं, नर्मदा परिक्रमा जो भी है, तो यहीं से रुक कर जाते हैं। ये देखो ज़्यादा बैठे हैं ज़्यादा सन्यासी। तब यहाँ पे वेट करते हैं, रुकते हैं, खाना खाते हैं, भोजन करते हैं, और उसके बाद फिर परिक्रमा शुरू करते हैं यहाँ से आगे। शाम का सुबह का भोजन सब यहीं पे मुफ्त मिलता है यहाँ पे। और बारिश भी ज़्यादा हो रही है, देख सकते हैं। और यहाँ पर शिव जी का मंदिर है, वहाँ बैठे हैं नहाने धोने वाले, कूलर की व्यवस्था भी है, बावा भी है। अब जैसे बारिश कम होगी पे निकलते हैं घर के लिए, और वीडियो को यहीं, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें, और चैनल को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, प्रेस बटन को दबाएं। धन्यवाद।